अच्छा प्रोजेक्ट है बनाया हुआ, और ये ऑक्सीजन प्रोजेक्ट होने के बाद ये सभी रेलवे स्थानों पर होना चाहिए। आजकल के प्रदूषण के हिसाब से ये ऑक्सीजन प्लांट होना बहुत ज़रूरी है, और हर एक रेलवे स्टेशन पे ऐसा हुआ ना तो मतलब ये क्या बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वो सब ये पास मतलब खत्म ही हो जाएगा। उन्होंने ये सब ये ऐसे वो बनाया ना, वो सबसे अच्छा है। हमने तो पहली बार देखा, हम तो नासिक रोड के पर नाम सुन के इधर आए थे, हमको लगा क्या है क्या नहीं देखने के लिए, पर इधर आके ना सच्ची बहुत अच्छा लगा।